दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी दवा बनाने वाली देश भारत अब एक त्रासदी से जूझ रहा है। बच्चों को मरने वाला खांसी का सिरप। तमिलनाडु की कंपनी श्री शान फार्मास्यूटिकल्स बनाती है कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप। बैच SR3 गया मध्य प्रदेश, ओडिशा और पुडुचेरी। लैब टेस्ट में सामने आया 48.6% डिएथिलीन ग्लाइकॉल, वही जहरीला केमिकल जो गाड़ी के ब्रेक्स और दीवारों के पेंट में होता है। 2 से 4 साल के बच्चों ने इसे पिया। परिणाम किडनी फेलियर और कई मासूमों की मौत। सिर्फ 2 महीनों में मध्य प्रदेश में 20 बच्चे, कुछ राजस्थान में भी। कंपनी के मालिक रंगानाथन को गिरफ्तार किया गया, लेकिन क्या सिर्फ एक अरेस्ट से परिवारों को इंसाफ मिल गया? हेल्थ मिनिस्ट्री और ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट कहाँ थे? दवा नहीं, लापरवाही ने जान ली। क्या कोई इन मासूमों का हिसाब देगा?